So in last class, we were calculating the network parameters for two port network. We have done some numerical also na. आज हम लोग अब न्यूमेरिकल को आगे चलाएंगे. अगर एनर्जी स्टोरिंग एलिमेंट्स हैं तो कैसे सॉल्व करते हैं सर्किट्स विद एनर्जी स्टोरिंग एलिमेंट. नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर यू इज कैलकुलेट ऑल द नेटवर्क पैरामीटर्स for given circuit. A circuit is like resistance of 1 ohm. We have inductance of 1 henry. And capacitance of 1 farad. This is a two port network. This port number 1, 1, 1 dash. Voltage is V1. Current is I1. This is 2, 2 dash. Voltage is V2. Current supply is I2. By the definition of network parameters, we know it is actually done in Laplace domain. Na? Resistance po Laplace domain mein transfer karne pe uski values constant rehti hai. It is not dependent on S. Frequency pe depend nahi karta. But inductor and capacitor, they depend on frequency. So inko aapko Laplace domain mein inki values likhni hongi. Inka aap admittance bhi likh sakte hain. Inka aap impedance bhi likh sakte hain. Theek. कन्वेंशनली हम लोग इम्पीडेंस को ज्यादा यूज करते हैं तो वी विल राइट इज एल इज एस एल. इट इज एस एल. एल की वैल्यू 1 है ना. इट विल बी रिप्रेजेंटेड बाय एस एंड दिस इज 1 farad. रिएक्टेंस विल बी 1/SC एंड सी इज 1 देयरफॉर इट कैन बी रिटन एज 1/S. सी विल बी रिटन एज 1/S एंड दिस 1 हेनरी विल बी रिटन एज एस. करेक्ट. नाउ अगेन आप कोई सभी पैरामीटर निकाल सकते हैं. आप मुझे एक बार बताइए आपकी चॉइस से कोई पैरामीटर बोलिए. आप बोलिए मैं निकालता हूँ. वाई पैरामीटर. वाई पैरामीटर. ओके सो फॉर वाई पैरामीटर द इक्वेशन इज फॉर I1 एंड I2. This is equal to Y11 V1 plus Y12 V2. And I2 will be Y21 V1 plus Y22 V2. Now, but for Y parameter, what is Y11? This Y11 will be I1 upon V1 when V2 is equal to 0. And this Y21 will be I2 upon V1 when V2 is equal to 0. Similarly, Y12 will be I1 upon V2 when V1 is equal to 0. And Y22 will be I2 upon V2 when V1 equal to 0. So to calculate Y parameter, we have two circuit conditions. For one condition is V2 is equal to 0. Another is V1 equal to 0. Aap koi bhi ek condition put kar dijiye. Now, put V2 equal to 0. V2 equal to 0 means the secondary terminal is short circuited. Yahan se yahan tak short circuit hai. Check. इधर की सप्लाई आप V1 दे सकते हैं. द सर्किट विल बी लाइक सप्लाई वोल्टेज इज V1
resistance of 1 ohm. We have impedance of S, and capacitance is 1 upon S. Impedance represent कर रहे हैं, आप चाहें तो आप admittance भी represent कर सकते हैं. And according to circuit condition, V2 is 0, that means secondary terminal is short circuited. Now, what we have to calculate is I1 upon V1 and I2 upon V1. आप represent करिए I1, V1 आपने किधर लिया है. This is I1, this is V1, this V2 is 0. According to direction, we have this current I2. Current की direction भी important है. Clear? Now, अब इधर में आपको calculate करना है. यहाँ पे क्या current I1? This whole current will be I1. ठीक? And according to that, this यहाँ पे current division होगा. This will be suppose I1 dash. And this will be I1 double dash. Okay. Now, what will be I1 dash? Ek I1 dash hai, ek I1 double dash. Is niche wale current ko hum I1 dash le rahe. This is I1 double dash. I2 is nothing but minus of I1 double dash. Likh sakte hain? डिफाइनिंग सर्किट कंडीशन, किसी को प्रॉब्लम यहां तक? नो सर. इसके बाद एवरीथिंग इज मैथमेटिक्स. I1 डैश इज इक्वल टू बाय करंट डिवीजन रूल टोटल करंट I1 राइट इनटू अपोजिट रिएक्टेंस 1 अपॉन S इनटू सम ऑफ रिएक्टेंस, दोनों पैरेलल ब्रांच है ना, S प्लस 1 अपॉन S एंड दिस इज इक्वल टू I1. Up LCM, it will be S square plus 1, S cancel. It will be 1 upon S square plus 1. Right? Likh sakte hain? Similarly, what will be I1 double dash? I1 double dash will be total current I1. Into opposite impedance, it is S upon S plus 1 upon S. ये कितना मिलेगा आपको? S square upon S square plus 1 into I1. यहां तक कोई प्रॉब्लम, डाउट? नहीं है क्वेश्चन दिखाई ना सर. इक्वेशन सर, क्वेश्चन ठीक. यू हैव टू कैलकुलेट ऑल द पैरामीटर्स फॉर गिवन सर्किट. मैंने आप लोग को चॉइस दिया था कि आप एक कोई नाम लीजिए, मैं कैलकुलेट करता हूँ. तो चॉइस वाज फॉर वाई पैरामीटर, तो इसलिए मैं वाई पैरामीटर कैलकुलेट करता हूँ. प्लीज अगर क्वेश्चन नोट कर लिया है तो इन्फॉर्म कर दीजिए, मैं सॉल्व करता हूं फिर आगे. कर लिया नोट? हाँ, हो गया सर. ओके. Now, आपको निकालना क्या है? I1 upon V1 ना, वो आपको I1 और V1 दोनों लूप 1 में मिल रहा है. तो फॉर फर्स्ट पैरामीटर सपोज हम यहाँ पे KVL लगा देते हैं. दिस इज L1 एंड दिस इज L2. नाउ KVL इन लूप 1 सेट में लिखिए. इसका एक ड्रॉप यहां पे है, दिस इज V1, एक ड्रॉप यहां पे होगा और एक ड्रॉप यहां पे होगा. इन तीनों का सम विल बी 0.
is minus V1 plus I1 into resistance ki value 1 plus inductive reactance S into I dash. This will be 0. Right? So again, minus V1 plus I1 plus S. Now what is I dash? It is I1 into 1 upon S square plus 1. I dash is I1 into 1 upon S square plus 1. Likh sakte hai aisa? And this is 0. Now, V1 ko aap right hand side bhejte hain. So I1 ko aap yahan common le sakte hain. I1 is 1 plus, yahan pe bacha S upon S square plus 1. This will be equal to V1. Now, what is 1 plus S upon S square plus 1? Will be S square plus S plus 1 upon S. And this is V1. Therefore, I1 upon V1. I1 upon V1 when? Ye humne condition put karke nikala hai na? It is not general condition. I1 upon V1, this is when I2 is 0, is equal to S upon S square plus S plus 1. And what is this? Nothing but Y11. It is S upon S square plus S plus 1. Aapko ek parameter mil gaya. What is a Y21? Condition equal to 0 okay sir. Abhi jo condition I2 is 0. It is I2 equal to 0. हाँ सर उसमें I2 का जगह सर V2 नहीं होगा सर V2 होगा लास्ट क्वेश्चन Z पैरामीटर निकाला था ना दिस इज V2 इक्वल टू 0 सर LCM जी LCM चेक करिए देखिए ना S square plus 1 S square, हाँ, mathematical mistake हुआ यहाँ पे, S square plus one, ये online class में थोड़ा तीन जगह देखना पड़ता है, एक तो कैमरे में देखना पड़ता है, one is screen, other is this, जहाँ पे हम लोग लिखते हैं, थोड़ा तीन जगह देखने पे मैथमेटिकल कैलकुलेशन में फॉल्ट होता है थोड़ा उस पर ध्यान दीजिएगा आप लोग भी यहां तक कोई प्रॉब्लम नाउ व्हेन I2 इज इक्वल टू 0 एक और पैरामीटर हम लोग डिफाइन करते हैं दिस I2 अपॉन V1 राइट नाउ व्हाट इज I2 I2 इज minus I1 double dash. Yes. Yes, sir. What is I1 double dash? It is minus. Kya value aayi thi iski? Minus I1 into S square upon S square plus 1. It is minus I1 into S square upon S square plus 1. Ye mila tha aapko? Yes, sir. Now, आप इसको current division से भी कर सकते थे या impedance parameter निकाल के भी कर सकते थे इस method से थोड़ा लेंदी जा रहा है लेकिन calculation हो जाएगा I2 की जगह पे आप ये value put कर सकते हैं या फिर what is I1 I1 की जगह पे क्या put कर सकते हैं आप minus I2 into S square plus 1 upon S square.
So this is the question number one. This is the question number two. What we have I1 upon V1 is what? I1 upon V1 kill bit kya na? S square plus 1 upon S square plus S plus 1. Now put the value of I1. I1 is what? Isko aap put kariye 1 upon V1. I1 ka value? Minus I2 into S square plus 1 upon S square. This is again S square plus 1 upon S square plus S plus 1. Page khatam ho gaya. Next page pe jana padega. Rukiye, main yahan se cut kar leta hu. ये क्वेश्चन मिला लास्ट में आपको. अच्छा, ये एस स्क्वायर प्लस वन, एस स्क्वायर प्लस वन कैंसिल हो रहा है क्या? एक सेकेंड होल्ड करिएगा. तो रेशियो वी विल गेट, इट इज माइनस आई टू अपॉन वी वन विल बी एस स्क्वायर अपॉन S square plus S plus 1. And what is I2 upon V1? Y2 1. S square. Minus sign ko udhar bhej de. S square plus S plus 1. So this is nothing but Y2 1. It is S square upon S square plus S plus 1 is with minus sign. By 2 1 nikal gaya. Now similarly for this next two parameters, y12 and y22, you have to put this v2 equal to 0. Sorry, second parameter v1 equal to 0. जब v1 equal to 0 put करेंगे तो circuit will be like यहाँ पे short circuit. This is R. This is S. One upon S. और आप यहाँ पे supply दे दीजिए V2. ठीक वैसे ही यहाँ पे करंट जो होगा इट इज आई वन वी टू. वी वन तो जीरो हो गया. दिस इज आई टू. अब फिर से आप करंट डिवाइड कर दीजिए आई टू डैश एंड दिस इज आई टू डबल डैश एंड सिमिलरली आई वन विल बी व्हाट माइनस आई टू डबल डैश. आप लोग कैलकुलेट करेंगे क्या? Calculate y2 to will be i2 upon v2 when v1 equal to 0. So aapko loop 2 mein, this is loop 2, so this is loop 1. L2 mein aap KVL lagaiye, aapko ye mil jayega. प्लीज रिस्पॉन्ड करिए माइक ऑन करके. मैं सॉल्व करूं या आप ट्राई करेंगे? मेरे सॉल्व करने से मेरा प्रैक्टिस होगा, मेरी स्पीड बढ़ेगी. आप सॉल्व करेंगे, आपका प्रैक्टिस होगा, आपकी स्पीड बढ़ेगी. ट्राई करते हैं. ठीक, ट्राई करिए. आपके पास कितना मिनट? 5 मिनट काफी है. ठीक है सर.
बाकी सब हो गया ना. वी हैव टू कैलकुलेट y22 एंड y12. इट इज i1 अपॉन v2 व्हेन v1 इज 0. ठीक है, मैं वेट कर रहा हूँ, रिकॉर्डिंग पॉज कर दे रहा हूँ. मैं 5 मिनट है आपके पास, कैलकुलेट करके बताइए. y22 इज व्हाट? s into s plus s into s plus r ब्रैकेट में r की वैल्यू 1 है ना. s into s plus 1 अपॉन s square plus s plus 1 s square plus s plus 1. This is y22 thing, but s square plus s upon s square plus s plus 1. Verify करिए किसी का कुछ और तो आ रहा है क्या? सर मेरा ये opposite आ रहा है उसका सर, reverse में आ रहा है सर, उल्टा में आ रहा है. Inverse जी सर. ठीक है, मैं solve कर देता हूँ उसको. Okay, यही आना चाहिए वैसे. Apply KVL and L2. Loop 2 में KVL apply करें. Minus V2 plus I2 into what? 1 upon S plus I2 dash into S. will be equal to zero. ठीक, अब I2 dash की वैल्यू पुट कर दीजिए. माइनस वी टू प्लस आई टू अपॉन एस प्लस एस. आई टू डैश विल बी आई टू इंटू अपोजिट रेजिस्टेंस, अपोजिट ब्रांच का इम्पिडेंस, इट इज 1 अपॉन एस प्लस 1. इस माइनस वी टू, आप इसको राइट हैंड साइड शिफ्ट कर दें. वी टू इज इक्वल टू आई टू कॉमन बचा क्या, वन अपॉन एस प्लस एस अपॉन एस प्लस वन. वी टू इज इक्वल टू आई टू. अब इसको आपको निकालना पड़ेगा, ऐड करिए. दिस इज एस प्लस वन प्लस एस स्क्वायर अपॉन एस स्क्वायर प्लस एस. देयरफॉर दिस इज आई टू अपॉन वी टू क्रॉस मल्टीप्लाई व्हेन आई वन इक्वल टू जीरो, सॉरी v1 इक्वल टू जीरो विल बी इक्वल टू y22 इज इक्वल टू s स्क्वायर प्लस s ऑन s स्क्वायर प्लस s प्लस 1. सो दिस इज योर आंसर. सेम है, आपने v2 अपॉन i2 निकाल दिया माइनस माइनस साइन किस लिए? ओ सर ये i1 और i2 डैश डैश वो ऑपोजिट में ना, तो दैट्स केस ना, आप जब y12 निकालेंगे तब माइनस साइन आएगा. अब करके देखिए ना सर, एक बार y12 सर मेरा सर i s minus s square divided by s s square plus s plus 1 ऐसे कुछ आ रहा है. देखिए सर y22 में कोई प्रॉब्लम नहीं है ना? चल यहाँ पे आप में से किसी को y22 में कोई प्रॉब्लम नहीं है ना? y12 कैलकुलेट करने जा रहा हूँ मैं.
आप KCL से भी निकाल सकते हैं, KVL से भी निकाल सकते हैं, एक ही प्रोसीजर यूज करें तो ज्यादा अच्छा है, उसमें अलग उसमें अलग, फिर थोड़ा कंफ्यूजन होता है. अप्लाई KVL एट लूप वन. लूप वन में दो ही वोल्टेज है, एक ये और एक ये, क्लियर. I2 डैश की आपने डायरेक्शन ले रखी है, I2 डबल डैश की भी डायरेक्शन ले रखी है. अप्लाई क्लॉकवाइज लगाऊं कि एंटी क्लॉकवाइज लगाऊं? KVL चेंजिंग जैसे भी लगा दीजिए. आपका क्वेश्चन है क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज? सर आप जैसे भी लगा दीजिए ना सर. ओके, मैं डायरेक्शन ऑन एंटी क्लॉकवाइज बनाया हुआ है. दिस विल बी माइनस आई टू डैश इंटू एस. ये वाला ब्रांच का ड्रॉप हुआ, राइज एंटी क्लॉकवाइज ले रहे हैं, वोल्टेज राइज. प्लस आई टू डबल डैश इंटू व्हाट, वन इक्वल टू जीरो. माइनस आई टू डैश, आई टू डैश का वैल्यू क्या है? टोटल करंट आई टू इंटू व्हाट, वन बाय एस प्लस वन प्लस आई टू डैश. आई टू डबल डैश का वैल्यू I2 S by 1 plus S upon 1 plus S. This is equal to 0. आपको चाहिए क्या? I2 upon V2. पहले I2, sorry, आपको चाहिए Y12 ना, I1 upon V2, I1 चाहिए आपको. पहले तो यहां से I2 को सेपरेट कर लेते हैं. I2 कुछ कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या सर? आप उसको डायरेक्ट कर दीजिए ना सर. I1 is equal to माइनस आई टू डबल डैश, और उससे जो आई वन मिलेगा उसको सर ऊपर पुट करने से आ जाएगा. नहीं सर हाँ करेक्ट, इक्वेशन क्योंकि कैंसिल हो जा रहा है, अपॉन वन प्लस है. वाई पैरामीटर मोस्टली हम लोग केसीएल से ज्यादा प्रेफर करते हैं, लेकिन एक बार ले लिया था इसलिए केवीएल भी मैं अप्लाई करना चाह रहा था. वो फर्स्ट वाला प्रोसीजर अप्लाई कीजिए ना सर. आई वन इज व्हाट, माइनस माइनस आई टू डबल डैश, दिस इज वही सर एस बाय आई टू इनटू एस बाय एस प्लस वन एस प्लस वन एस प्लस वन. नाउ वी हैव आई टू अपॉन वी टू, इसको आप वी टू के फॉर्म में लिख सकते हैं. यस I1 is equal to minus I2 की जगह आप लिख लीजिए पहले S upon S plus 1. S upon S plus 1 हो गया. अब इस इक्वेशन से I2 की वैल्यू निकालिए तो ये होगा कितना, V2 into S square plus S upon S square plus S plus 1. I1 is equal to V2 minus sign के साथ S upon S plus 1. देखिए पैरामीटर हो गया, ऊपर क्या है, S common S plus 1 upon S square plus S plus 1. S plus 1 S plus 1 cancel. So I1 upon V2 when V1 is equal to 0, this is Y12. This will be S square upon S square plus S plus 1, negative sign.
y12 is what? Minus s square upon s square plus s plus 1. चारों पैरामीटर निकल गए। अब इसके अलावा आगे अगर कुछ पैरामीटर निकालना चाहते हैं तो आपके पास चार y पैरामीटर हैं। इक्वेशन में पुट करिए, इक्वेशन ट्रांसफर करिए, आप कोई भी पैरामीटर निकाल सकते। कॉन्सेप्ट समझ में आया? व्हाट इज पैरामीटर, कैसे कैलकुलेट करते हैं? इट इज नथिंग बट कंडीशन आपको पुट करना है, उसके बाद रेस्ट ऑल इज केसीएल एंड केवीएल। कितना आपको केसीएल केवीएल अप्लाई करने आता सर्किट पे? ठीक है, आगे चलें। यस सर। ओके, तो इस तरह से आप नेटवर्क पैरामीटर्स कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर किसी को अभी भी कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है तो हम लोग एक और क्वेश्चन करें क्या, या फिर आगे चलें? सर जी, सर ये जो करेंट डिवीजन वाला उससे तरह कर दीजिए। करंट डिवीजन वाला मतलब? करंट डिवीजन रूल जो लगाया है ना सर, उसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन रह जाता है। पैरेलल ब्रांच करंट डिवीजन, करंट डिवीजन पाई नेटवर्क का चले, पैरेलल ब्रांच किसको लेना है उसको थोड़ा सा कंफ्यूजन। ठीक है, चलिए क्वेश्चन लिखो। फाइंड ऑल द पैरामीटर्स। तो करंट डिवीजन तो सिंपल है, उसमें प्रॉब्लम क्या है सर? कभी-कभी पैरेलल ब्रांच किसको लेना है वो हो जाता है, कंफ्यूज हो जाता है। जैसे कि I2 अगर यहाँ से ये लूप वन से आ रहा है, I2 पे हम देखना है और पैरेलल ब्रांच कुछ दिया हुआ है, तो उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं सर हम कभी-कभी, इसमें अटक जाते हैं। वो तो आपको प्रैक्टिस सही कंफ्यूजन दूर होगा आपका। सर एक करके दिखाइए सभी। ठीक, इसका जेड पैरामीटर कैलकुलेट कर, ऑल द पैरामीटर्स को कैंसिल करिए। गिवन सर, यहां से आपका वो जो पैरेलल ब्रांच वाला कंफ्यूजन थोड़ा दूर हो जाएगा। अब जेड पैरामीटर निकालिए इसको। फॉर जेड पैरामीटर इक्वेशन क्या है? इज फॉर v1 एंड v2, z11 i1 प्लस z12 i2, z21 i1 प्लस z22 i2। तो फॉर z11 इट इज v1 अपॉन i1 व्हेन I2 equal to 0, that is Z, small letter में रहेगा, Z21, it is V2 upon I1, then I2 equal to 0. Similarly, Z12 is what? V1 upon I2, when I1 equal to 0, and Z22 is what? V2 upon I2, when I1 equal to 0. Correct? Yes, sir. Okay. We have two circuit condition, either I2 is 0 or I1 is 0. I2 equal to 0 put karke aap dono ki value nikal sakte hain. I1 0 put karke aap in dono ki value nikal sakte hain. तो कोई एक सर्किट कंडीशन फॉलो करते, पुट I2 इक्वल टू 0, बाकी पैरामीटर वैसे एज इट इज बना दीजिए। I2 इक्वल टू 0 मतलब सेकेंडरी साइड ओपन सर्किट, से दिस इज V1,
V1, resistance is 1 ohm, baki ka circuit as it is running. सीरीज में एस है और देन 1/s, इसको गलत बनाया है. कैपेसिटर होने पे इट विल बी 1/s. वन ओम is S. It's 1/S. And this is open circuit. Voltage V2 and I2 is 0. Yahan se jaane wali current is I1. Likh sakte hain. I2 0 put kar diya. Ab mujhe V1/I1 nikalna hai ya V2/I2 nikalna hai. Dono case nikal sakte hain. से V1/I1 निकालते हैं. यहां से यहां तक कितनी करंट है? I1. ज्ञाति आपका क्वेश्चन है ना ये? हाँ सर. ठीक है, रिस्पॉन्ड करिएगा प्लीज. देखिए, व्हेन I2 इज जीरो तो जो करंट यहां से फ्लो करेगी ना वो पूरी की पूरी इसमें आएगी, राइट? तो दीज टू एलिमेंट्स आर इन सीरीज, एस और 1/s, ये सीरीज में. ठीक, उनके साथ ये 1 ओम पैरेलल में है. बाय करंट डिवीजन रूल से दिस इज I1- एंड दिस इज I1". ठीक, तो व्हाट विल बी I1-? I1- का वैल्यू क्या होगा? करंट बाय करंट डिवीजन रूल इट विल बी I1 into opposite impedance. Opposite impedance में ये दोनों सीरीज में आ रहे हैं, ठीक है? This will be S plus 1/s upon sum of impedance. इस branch का impedance plus इस branch का impedance. So S plus 1/s plus 1. चेक करिए आपको कोई इसमें दिक्कत हो रही है क्या? प्लीज रिप्लाई करिए. हाँ सर. नो प्रॉब्लम? नहीं, अभी तक प्रॉब्लम नहीं. I1- विल बी इक्वल टू I1. अब इसके आगे केवल मैथ्स है. ऊपर क्या बचा? S² + 1. नीचे क्या बचा? S² + S + 1. दिस इज I1-. नाउ व्हाट इज V1? V1 क्या है सर? इसमें जो 1 लिया ना लास्ट पे, हाँ, S+1/S+ नीचे वाला जो डिनोमिनेटर में जो लिया ना सर, हाँ, one जो सर कहाँ का है? ये है, ये वाला ना सर. और सर वो भी तो पैरेलल ब्रांच में ही है I1 का. हाँ नहीं, देखिए करंट डिवीजन रूल है क्या? सपोज दो रेजिस्टेंस या दो इम्पीडेंस है ना आपके साथ पैरेलल में. ये टोटल करंट I, यहाँ पे गया I1, यहाँ पे गया I2. इस ब्रांच का रेजिस्टेंस R1, इस ब्रांच का रेजिस्टेंस R2. तो फॉर I1 इट इज इक्वल टू टोटल करंट I इनटू अपोजिट ब्रांच का इम्पीडेंस R2 अपॉन सम ऑफ दिस इम्पीडेंस R1 + R2. ये फॉर्मूला है ना. देन टोटल करंट इज यहाँ पे कितनी? I1. अपोजिट ब्रांच इज दिस, इन दोनों को सम कर दिया. R1 की जगह इन दोनों का सम आएगा. ठीक, अपॉन इनका इम्पीडेंस प्लस ये इम्पीडेंस. तो S + 1/S + 1. क्लियर? हाँ. व्हाट इज V1? ये वोल्टेज V1 है ना? जी सर. 1 ओम के क्रॉस जो वोल्टेज है वही V1 है, पैरेलल ब्रांच. जी सर. V1 कैन बी रिटन एज I1- × 1, और V1 is equal to I1- की जगह I1 की जगह इसकी वैल्यू पुट कर दीजिए.
it is I1 into S square plus 1 upon S square plus 1. This V1 upon I1, yahan se milega aapko I2, I1 cross multiply when I2 equal to 0, that is Z11 will be S square plus 1 upon S square plus S plus 1. ठीक है, तो आपने सेट वन वन निकाल लिया. सिमिलरली ऐसे ही आप बस केसीएल केवीएल के अकॉर्डिंग आप कोई भी वैल्यू निकाल सकते हैं. रेस्ट बाकी सारे पैरामीटर कैलकुलेट करने में बहुत टाइम लगेगा, आप लोग कर लेंगे ना? जी सर, कर लेगा. यस सर. जी हाँ, कर लेगा सर. ओके, अगर सारे मैं करूंगा तो फिर हम लोग को क्लास में खाली कैलकुलेशन वाला क्लास हो पाएगा. कंसेप्चुअल क्लास में ये रेस्ट ऑल इज मैथमेटिक्स ओनली. केसीएल एंड केवीएल कंसेप्ट इतना ही था कि आपको रिएक्टेंस कैसे लेना है और इम्पीडेंस कैसे लेना है. इसके लिए कुछ बुक्स में शॉर्टकट भी हैं फॉर टी पैरामीटर, टी नेटवर्क एंड पाई नेटवर्क. वो शॉर्टकट आप क्वेश्चन करेंगे खुद आपको दिख जाएगा, लेकिन अगर एग्जाम में वो मेथड अप्लाई करेंगे तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे. आपका एग्जाम एक कन्वेंशनल एग्जाम है, राइटिंग वाला ना, लिखना पड़ता है आपको. रिटन एग्जाम में कभी सब्जेक्टिव पेपर में कभी शॉर्टकट्स फॉलो नहीं होते, आपको हमेशा कन्वेंशनल मेथड से सॉल्व करना होता है. इसलिए जरूरी है कि आप इस तरह से प्रैक्टिस करें. आगे चले जी. ओके, नाउ नेक्स्ट टॉपिक. टू पोर्ट नेटवर्क में दो स्पेशल केसेस हैं. वन इज सिमेट्रिकल नेटवर्क. और एक होता है रेसिप्रोकल नेटवर्क. दो स्पेशल केसेस यहां पे आते हैं. व्हाट इज सिमिलर नेटवर्क? सपोज मेरे पास एक टू पोर्ट नेटवर्क है. दो पोर्ट है हमारे पास, वन वन डैश, टू टू डैश. यहां का वोल्टेज V2, करंट I2. यहां का वोल्टेज V1, करंट I. सिमेट्रिकल is an English word. Iska literal meaning bhi hota. What is the literal meaning of symmetrical? Do cheeze hain symmetrical hain. Iska matlab kya hua? Two pens are symmetrical. Two sare symmetrical. Color are symmetrical. Similar matlab? Identical. Similar. Similar ya ek jaisa. Hindi mein bolenge to ek jaisa. अब इस पे एक जैसा क्या होना है? पोर्ट वन और पोर्ट टू अगर एक जैसे हैं तो ये नेटवर्क सिमेट्रिकल है. लिटरल मीनिंग ऑफ सिमेट्रिकल यही है. इफ पोर्ट वन इज सिमेट्रिकल टू पोर्ट टू द नेटवर्क विल बी सिमेट्रिकल. मतलब इधर से देखने पे जैसा सर्किट दिख रहा है इधर से देखने पे वैसा दिखना चाहिए आपको. एग्जाम्पल ड्रॉ करते हैं. वन ओम, वन ओम, वन ओम. ये पोर्ट वन है, वन वन डैश. ये पोर्ट टू है, टू टू डैश. आप पोर्ट वन की तरफ खड़े होके देखिए क्या दिख रहा है आपको. एक सर्किट, वन ओम का रेजिस्टेंस, उसके इधर रेजिस्टेंस, उसके इधर रेजिस्टेंस. आप इधर खड़े होके देखिए क्या सिमिलर आपको दिख रहा है? एक जैसा विजन है? जी सर, एक जैसा दिख रहा है ना पोर्ट वन से और पोर्ट टू से. तो दिस नेटवर्क इज सिमेट्रिकल अबाउट पोर्ट वन एंड पोर्ट टू. और इसको हम क्या बोलेंगे? सिमेट्रिकल नेटवर्क. तो लिटरल मीनिंग ऑफ सिमेट्रिकल नेटवर्क इन केस ऑफ टू पोर्ट नेटवर्क इज व्हाट? इफ अ टू पोर्ट नेटवर्क हैज
all the properties. Similar when seen from port 1 and 2, then the two port network is said to be सिमेट्रिकल, एक जैसा दिखना चाहिए दोनों तरफ से, सारी प्रॉपर्टीज एक जैसी होनी चाहिए, आप इधर से देखें उधर से देखें, तो आप इसको कह सकते हैं कि द टू पोर्ट नेटवर्क इज सिमेट्रिकल अबाउट बोथ द पोर्ट्स. ठीक. एंड द प्राइमरी कंडीशन इज व्हाट, आप इधर से देखिए इंपेडेंस निकालिए, इधर से इंपेडेंस निकालिए, दोनों सेम आएगा. इट इज जेड वन वन इज इक्वल टू जेड टू टू इन टर्म्स ऑफ जेड पैरामीटर. एक्सप्लेन करने के लिए दूसरे पैरामीटर के टर्म्स में कंडीशन अलग अलग आएगी, लेकिन डिफाइन आप इस तरह से कर सकते हैं. ये दोनों इक्वल है तो जो सर्किट या नेटवर्क है वो सिमेट्रिकल होगा. करेक्ट जी सर. ये सिमेट्रिकल होने का एडवांटेज क्या है? एडवांटेज मींस सिमेट्री क्यों चाहिए? माइक ऑन रखिएगा आप. जी जी. सिमेट्रिकल सिस्टम हमेशा आपको प्रैक्टिकल कनेक्शंस या प्रैक्टिकल एडवांटेज देते हैं. इट इज देयर इज नो थ्योरेटिकल एडवांटेज. हम लोग पॉलीफेज सिस्टम में से थ्री फेज सिस्टम क्यों यूज करते हैं? सिमेट्रिकल सिमेट्रिकल होने की वजह से ना. अब जैसे सपोज कहीं कोई सर्किट एलिमेंट, ये पेन आपको दिख रहा है? जी सर. ठीक. अगर ये सिमेट्रिकल है तो आप इसको ऐसे लगाइए या ऐसे लगाइए, एक ही बात है. जी सर. तो रेजिस्टेंस है तो आपको कनेक्शन सोचने समझने की जरूरत नहीं है, आप ऐसे लगाएं या ऐसे लगाएं. आप इधर इनपुट दीजिए उधर आउटपुट लीजिए, या उधर इनपुट दीजिए इधर आउटपुट लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता, सेम मिलेगा रिलेशन आपको. तो कनेक्शन करते वक्त या सर्किट यूज करते वक्त आपको ये सोचना नहीं है किधर इनपुट दें किधर आउटपुट लें. डिफरेंट नेम देना पड़ता है, सो आप सिमेट्रिकल बोल सकते हैं. एक सेकेंड होल्ड करिए प्लीज. प्लीज दो मिनट होल्ड करिएगा ना. सिमिलर सर्किट क्या होता है वो आपने देख लिया. देन सर और एक क्वेश्चन है. पूछिए सर. अगर ये सर्किट सिमेट्रिकल होता है तो अगर हम लोग बस एक ही पोर्ट का निकाल लेता है तो दूसरा पोर्ट का मतलब ऑटोमेटिकली हम लोग फर्स्ट पोर्ट का रिजल्ट से पता चल जाएगा होगा, मतलब कि फर्स्ट पोर्ट का जो रिजल्ट है वो ऑटोमेटिकली सेकंड पोर्ट का रिजल्ट भी होता होगा. इफ सर्किट इज सिमेट्रिकल तो रिजल्ट विल बी सेम. जैसे कि अगर मेंशनड है ना कि सर्किट सिमेट्रिकल है. जी जी. तो आप ये कंडीशन मान सकते हैं. नहीं सर, मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर मान लीजिए जेड पोर्ट है तो जेड पोर्ट में अगर जेड वन वन और जेड वन टू निकाल दिया तो Z22 और Z21 निकलने की जरूरत तो नहीं है, क्योंकि वो तो 11 और 12 से पता चल ही जाएगा कि वैल्यू सेम होगा. हाँ सेम होगा.
तो मतलब आगे अगर न्यूमेरिकल अगर आपने Z11 कैलकुलेट कर लिया तो Z22 कैलकुलेट करने का जरूरत नहीं है, और Z12 भी कैलकुलेट कर लिया तो Z21 भी कैलकुलेट नहीं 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 दैट इज डिफरेंट कंडीशन. It is not necessary that Z12 is equal to Z21. In case of symmetrical network, it is not necessary that it is Z12 is equal to Z21. शायद कोई बुक में सर कोई बुक में सर ये दिया है सर Z12 is equal to Z21 symmetrical का कुछ until जैसे देखिए जब तक आपके energy storing elements नहीं लगते तब तक आप ले सकते. सर अभी तक तो जितना आपने प्रॉब्लम सॉल्व कराया है तो उसमें तो लगभग आसपास तो यही रिजल्ट आ रहा है कि Z11 हाँ, तो उससे आप ये कंक्लूजन मत निकालिए ना. अगर मैं यहाँ पे एक लगा देता हूँ इसको 2I1 एक डिपेंडेंट सोर्स, तब ये सर्किट सिमेट्रिकल है लेकिन सिमेट्रिकल है लेकिन Z21 और Z12 सेम नहीं आएगा. Okay, ये दोनों सेम आएंगे जैसा इधर से देखने पे वैसा इधर से देखने पे है, ये दोनों सेम आएंगे लेकिन Z12 और Z21 सेम नहीं आएगा. अब ठीक है सर, करके देखना चाहेंगे क्या आप? नहीं नहीं, मेरा मतलब है कि सर ये सिमेट्री का कोई एडवांटेज नहीं मिल रहा है ना हमें, मतलब कि ये सर्किट सॉल्व करने के. देखिए हम लोग जो पढ़ रहे हैं वो कंडीशंस हैं कि अगर ऐसा होता है तो सर्किट विल बी कॉल्ड सिमेट्रिकल. ठीक, अभी रेसिप्रोकल का भी कंडीशन देखेंगे. अगर वैसा होता है तो सर्किट विल बी कॉल्ड रेसिप्रोकल. सिमेट्रिकल की कुछ प्रॉपर्टीज हैं, ठीक, रेसिप्रोकल की कुछ प्रॉपर्टीज हैं. आप प्रैक्टिकल एनालिसिस में जाएंगे तो उन प्रॉपर्टीज को यूज कर सकते हैं. जैसे अगर मेंशनड है कि वी हैव अ टू पोर्ट नेटवर्क, उसमें बताया नहीं कि क्या क्या लगा हुआ है, तो आप ये कंडीशन मान सकते हैं ऑटोमेटिकली. ये थोड़ा सा एडवांटेज आपको मिलेगा और कोई एडिशनल एडवांटेज नहीं है. ठीक है सर, ना नेक्स्ट सर. यानी कि सर रजिस्टर लगेगा तो तभी Z12 इज इक्वल टू Z21 होगा ना. आप क्वेश्चन कर ही लीजिए. वन ओम शायद इसमें भी सेम आएगा क्या, चेक करिए, शायद नहीं आना चाहिए. जब तक रेजिस्टेंस है तब तक तो सेम आता है, लेकिन ऐसे सर्किट पॉसिबल हैं कि जिसमें सेम ना आए. वन ओम, रुकिए थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन क्रिएट करना पड़ेगा. प्लस माइनस यहाँ पे सेम नहीं आएगा, सिमेट्रिकल नेटवर्क नहीं है. एट प्रेजेंट मैं बना नहीं पा रहा हूँ उसको, मैं एकदम से दिमाग में नहीं आ रहा मेरे, लेकिन ये नेसेसरी नहीं है. अगर सिंपल एलिमेंट्स, एनर्जी स्टोरिंग एलिमेंट्स, डिपेंडेंट सोर्स नहीं है, तो अगर सिमेट्रिकल नेटवर्क में Z12 और Z21 सेम आता है, लेकिन ये नेसेसरी नहीं है, ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है कि ना आए. मैं क्वेश्चन मुझे बनाना पड़ेगा एट रैंडम, इतना फास्ट मैं बना नहीं पा रहा हूँ उसको. ये सिमेट्रिकल भी नहीं जा रहा है,
नहीं, पाई से मतलब नहीं है। सर आगे करते हैं, एक मिनट रुक जाए, मैं ट्राई कर ही लूंगा। स्टेटमेंट बोलने के बाद उनको डिफेंड करना पड़ता है ना सर, आप लोग रेस्पेक्ट नहीं करेंगे सर। जी रेस्पेक्ट तो पूरा पहले वाला मिसर ना सर, आप वो सिमेट्रिकल नहीं आता, वो सिमेट्रिकल नहीं होता है सर। हम ट्राई कर लिए सर, वो आप जो पहले वाला टी नेटवर्क दिया ना, इसमें आप ये डिपेंडेंट सोर्स को कहीं भी लिंक करने से सिमेट्रिकल नहीं आता सर। नहीं तो मैं वही तो बनाना चाह रहा हूँ, क्वेश्चन तो बनाना चाह रहा हूँ मैं, आप लोग निकाल करके देखें, नहीं आएगा सिमेट्रिकली, नहीं आ रहा ना वो तो नहीं आ रहा। हाँ सिमेट्रिकल नेटवर्क बनाना जिसमें Z12 Z21 सेम ना आए। वो पहले वाला नेटवर्क बना दो ना सर, वहां में नहीं आ रहा था आप नहीं समझ रहे, अब इसकी बात कर रहे हैं ना। नहीं नहीं सर, हम वो क्या बोल रहे हैं, हाँ वो जो आप हाँ बना लिया था ना सर, जिसमें हाँ उसमें उसमें नहीं हो रहा है सर, डिपेंडेंट सोर्स लगा करके ना, तो वहां पे तो ये भी नहीं आएगा ना। क्या सर? मैं ये सर्किट बनाना चाहता हूँ जिसमें Z11 और Z12 सेम आए, लेकिन Z21 और Z12 सेम ना आए। वैसे क्या? हाँ ये क्रिएट करना चाह रहा था मैं। हाँ थोड़ा टाइम लग जाएगा, मुझे सोचना पड़ेगा, एट रैंडम में ऐसा बनाना पॉसिबल मतलब पॉसिबल है, लेकिन अभी मैं नहीं बना पा रहा हूँ, तो आप उसमें बार बार देखने के में टाइम लॉस होगा। आप स्किप करिए इस टॉपिक को, मैं नेक्स्ट क्लास में ऐसा कोई क्वेश्चन दे दूंगा आपको बना करके जिसमें Z11 और Z22 सेम आएगा, Z12 Z21 सेम नहीं आएगा। ठीक, वो अलग कंडीशन है, वो एक्चुअल में कंडीशन है सर। वो रेसिप्रोसिटी नहीं होता, नहीं क्या सर? सिमेट्री है, रेसिप्रोसिटी नहीं, तो उसमें क्या है? वो रेसिप्रोकल नेटवर्क का कंडीशन है। वो सर आप ये बोल रहे हैं ना Z11 और Z22 सेम आएगा सर, तो वो सिमेट्री हो गया, सिमेट्रिकल हो गया, लेकिन रेसिप्रोकल नहीं होगा। हाँ वही वो तो अब एनर्जी स्टोरिंग एलिमेंट या फिर डायोड और वो लगा करके तो मिल जाएगा, लेकिन उतना कॉम्प्लिकेशन में क्रिएट नहीं करना चाहता हूँ। आप उसको मेमोराइज कर लें तो ठीक है, ज्यादा अच्छा है। अच्छा सही तरीका तो यही है कि मैं आपको क्वेश्चन में फंसाऊं, लेकिन इतना अभी टाइम वेस्ट करने का मतलब नहीं, मैं उसके लिए प्रिपेयर नहीं था अभी। ठीक, मैं आपको बाद में ऐसे क्वेश्चंस दे दूंगा जहाँ पे वो सेम नहीं आएंगे। कान्या आप आगे चलें। जी सर। ओके थैंक यू। ना रेसिप्रोकल नेटवर्क, इट इज जैसे सिमेट्रिकल नेटवर्क होते हैं वैसे रेसिप्रोकल नेटवर्क भी होते हैं। नाउ वी हैव अ टू पोर्ट नेटवर्क पोर्ट 1 1 1 डैश, वोल्टेज इज V1, करंट I1, यहाँ का वोल्टेज दिस इज 2 2 डैश, वोल्टेज इज V2, करंट इज I2। नाउ ऑल वी हैव हर्ड अबाउट रेसिप्रोसिटी थ्योरम, रेसिप्रोसिटी थ्योरम सुना है आपने? थ्योरम में पढ़ा था आपने? जी सर। फॉर सर्टेन कंडीशंस we have a network like when source and response has constant ratio, kuch conditions padhe the aapne, suppose yahan se aapne v1 lagaya aur current mila 2 ampere, to yahan pe bhi voltage lagane se idhar 2 ampere milna chahiye, check idhar 10 volt dene se idhar 2 ampere mil raha hai, idhar 10 volt dene se idhar 2 ampere milna chahiye, when for both ports the ratio of source and response become constant, it is called reciprocal network.
इधर सोर्स लगाने से जो इधर रिस्पांस मिल रहा है, इधर सोर्स लगाने से वही रिस्पांस इधर मिलना चाहिए, ठीक। तो आप उसको रेसिप्रोकल नेटवर्क कह सकते हैं। रेसिप्रोकल नेटवर्क एक्चुअल में रेसिप्रोसिटी थ्योरम से ही मतलब एक्सप्लेन होता है कि द टू पोर्ट नेटवर्क which follow reciprocity theorem are called reciprocal networks. See, that is ratio of source and response is same from both ends. Source and response ka ratio same rehna chahiye dono ends se. And according to parameters definition, according to parameters, is Z12 is equal to Z21. Here reciprocal network ka condition. Z11 and Z22 are equal, wo symmetrical network ka condition. इसको आप सिमिलरली देख सकते हैं, जैसे इस केस में जैसे हमने लिया रेजिस्टेंस 1 ohm 1 ohm 2 ohm, जेड पैरामीटर निकाल सकते हैं इसका। यस सर। बताइए Z11, Z12, Z21, Z22 Z11 की वैल्यू 2 ओम, Z22 की वैल्यू 3 ओम, Z12 इज 1 ओम, Z21 इज 1 ओम। आप देखिए सर्किट सिमेट्रिकल है लेकिन रेसिप्रोकल नहीं है। फॉर सिमेट्रिकल नेटवर्क भी ऐसा हो सकता है, सर्किट रेसिप्रोकल है लेकिन सिमेट्रिकल नहीं है, बट आप जब उसके रिवर्स केस में जाएंगे तो ऐसा भी पॉसिबल है कि सर्किट विल बी सिमेट्रिकल बट नॉट रेसिप्रोकल। एंड इट इज पॉसिबल इन ओनली दोस केसेस लाइक एनर्जी स्टोरिंग एलिमेंट्स आर देयर with zero initial condition, or a dependent source is there, okay, or we have electronic circuit, non-linear elements are there. Us case mein aisa possible hai ki circuit symmetrical hai lekin reciprocal nahi. Clear? आगे चले ठीक। नाउ इनके कुछ कंडीशंस, जैसे आपने Z पैरामीटर के थ्रू डिफाइन किया, वैसे दूसरे पैरामीटर्स के साथ भी आप इसको डिस्क्राइब कर सकते हैं। नेक्स्ट हेडिंग इज, ये टेबल आपको याद करना होगा और कोई रास्ता नहीं है। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता ही आता है आपके एग्जाम में। कंडीशन for symmetry and reciprocity. A table banana hoga,
say this is, we have serial number, parameter, reciprocal circuits, and then symmetrical circuits. मैं टेबल बना लू. Z parameter, Y parameter, H parameter, G parameter, T parameter, and T dash parameter. Table ready hai? एक दो तीन चार पांच छः. Z पैरामीटर, Y पैरामीटर, H, G, T, T डैश. आप एबीसीडी ऐसा भी करके कर सकते हैं. For reciprocal network, what is the condition? Is Z12 is equal to Z21. Okay. For Y parameter will be same. जैसा Z का condition है वैसा ही Y का condition होगा. That is Y12 equal to Y21. Okay. For H parameters will be H12 will be minus H21. And for G parameters, जैसा H का है वैसा ही G का भी मिलेगा आपको. G12 minus G21. And for T parameters, delta T, मतलब जो T matrix मिला है ना, ABCD matrix, उसका जो determinant है वो 1 होना चाहिए, equal to 1. इसको दूसरे format में आप लिख सकते हैं, is AD minus BC equal to 1. Similarly for T dash also, delta T dash must be equal to 1, matlab A dash D dash minus B dash C dash is equal to 1. ठीक है. और ऐसे ही symmetrical network, symmetrical definition क्या था? It is Z11 equal to Z12. Same way Y का भी Y11 equal to Y12. और यहाँ पे चेंज होता है T और H में. यहाँ पे मिलेगा आपको A is equal to, sorry, T dash, T parameter मिलेगा आपको. सर Z22 हो गया सर. जी जी Z22 है. Y22 यहाँ पे मिलेगा आपको A is equal to D. And for T dash also A dash equal to D dash. यहाँ पे इट विल बी डेल्टा एच इक्वल टू वन. दैट मीन्स एच वन वन इंटू एच टू टू माइनस एच वन टू इंटू एच टू वन, दिस शुड बी वन. सेम फॉर जी पैरामीटर ऑल्सो, डेल्टा जी
should be 1. That is again G11 into G22 minus G21 into G12. इसकी वैल्यू 1 होनी चाहिए. This is the condition for symmetry and reciprocity for in terms of different parameters. और ये टेबल आपको याद करना पड़ेगा और कोई तरीका नहीं है. कभी कभी क्वेश्चन आता है लाइक फाइंड वेदर द पैरामीटर सर्किट इज रेसिप्रोकल और नॉट सिमेट्रिकल और नॉट. आप किसी से भी चेक कर सकते हैं लेकिन जहां तक हो सके अगर आपके पास चॉइस है तो इसको यूज करिएगा जेड पैरामीटर को. कैलकुलेशन थोड़ा आसान हो जाता है या कन्वेंशनल टाइप हो जाता है. आगे चले. यस सर. ओके तो ये टेबल आपको याद करना पड़ेगा सिमेट्री और रेसिप्रोसिटी कंडीशन. और ये ऑब्जेक्टिव में ही आता सब्जेक्टिव में नहीं आता. बेस्ड ऑन एक्सपीरियंस मैं बोल रहा हूँ कभी देखा नहीं इसको. योर लास्ट टॉपिक फॉर टू पोर्ट नेटवर्क. Next heading is combination of two port networks. सपोज आपके पास एक नेटवर्क है N1, इसके पोर्ट्स हैं से A, A डैश B, B डैश. दिस इज नेटवर्क N1, टू पोर्ट नेटवर्क. वी हैव अनदर टू पोर्ट नेटवर्क N2, इसके टर्मिनल्स हैं या पोर्ट्स हैं C, C डैश and D, D dash. Now, अगर आप टू पोर्ट नेटवर्क को आपस में कनेक्ट करना चाहते हैं ना, दो टू पोर्ट नेटवर्क हैं, इनको आपस में कनेक्ट करना चाहते हैं, तो फाइव कनेक्शंस आर पॉसिबल. पांच तरह के कनेक्शन पॉसिबल हैं. अभी देखिए हम मैं यहाँ पे सीधे सीधे रिजल्ट दिखूंगा. प्रूफ नहीं देखना है आपको, रिजल्ट जानना है बस. पांच तरह के कनेक्शन पॉसिबल है यहाँ पे. फर्स्ट वन इज कास्केड कनेक्शन. सेकेंड वन इज सीरीज कनेक्शन. इसको आप सीरीज कनेक्शन भी कहते हैं. थर्ड वन इज पैरेलल कनेक्शन. इसको आप पैरेलल कनेक्शन भी कहते हैं, दो बार पैरेलल. फोर्थ वन इज सीरीज पैरेलल. फिफ्थ वन इज पैरेलल सीरीज कनेक्शन. अभी कनेक्शंस कैसे होते हैं और रिजल्ट कैसे निकालते हैं बस वही आपको जानना है. एंड मैं फिर से बोल रहा हूँ, रिजल्ट जानने हैं आपको बस, प्रूफ नहीं करना है जनरल केस का. फर्स्ट वन इज कास्केड कनेक्शन.
कास्केड कनेक्शन होता क्या है कि जब आप एक पोर्ट का आउटपुट दूसरे पोर्ट का इनपुट बना देते हैं, इनपुट अगेंस्ट आउटपुट, फिर उस दूसरे का आउटपुट तीसरे का इनपुट, इस तरह के कनेक्शन को कास्केड कनेक्शन कहा जाता है. इट इज डिफाइंड ओनली फॉर टू पोर्ट और मल्टी पोर्ट नेटवर्क ओनली. सिंगल पोर्ट में ये कनेक्शन नहीं पॉसिबल है, केवल मल्टी पोर्ट नेटवर्क पॉसिबल है. तो कास्केड कैसा होगा, से दिस इज N1 और दिस इज N2. यहां पे आपने इनपुट दिया था क्या, A डैश पे. इसका आउटपुट क्या था, B डैश. लेकिन इसका आउटपुट दूसरे नेटवर्क का इनपुट बन गया C डैश पे कनेक्ट होकर के, और फिर आपको मिला एक फाइनल आउटपुट कहाँ पे, D डैश पे. अगर आप देखें तो ये ओवरऑल कॉम्बिनेशन अगेन एक टू पोर्ट नेटवर्क है. एक इनपुट पोर्ट, एक आउटपुट पोर्ट, ठीक. अगर आपको N1 के रिजल्ट्स मालूम है, N2 के रिजल्ट्स मालूम है, तो इस कनेक्शन के ओवरऑल रिजल्ट भी निकाल सकते हैं, एंड दैट विल बी अकॉर्डिंग टू पैरामीटर. इसका पैरामीटर सपोज T है, इसका पैरामीटर सपोज इसका T1, इसका T2, ठीक. तो ओवरऑल T पैरामीटर जो टोटल एबीसीडी पैरामीटर आएगा, इट विल बी टी मैट्रिक्स विल बी इक्वल टू T1 का मैट्रिक्स. मैट्रिक्स मल्टीप्लाई करने आता है ना आपको, इनटू T2. इसका ट्रांसमिशन लाइन पैरामीटर निकालिए, टी मैट्रिक्स. इसका एबीसीडी पैरामीटर वही टी मैट्रिक्स. दोनों मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ओवरऑल टी पैरामीटर इसका निकल जाएगा. एक बार आपको टी पैरामीटर निकल गया तो इक्वेशन ट्रांसफॉर्म करके फिर बाकी कोई पैरामीटर आप निकाल सकते हैं. कैलकुलेशन इज डन थ्रू टी पैरामीटर ओनली. अगेन प्रूफ नहीं करना है, कॉन्सेप्ट क्लियर है ना, और कोई इसमें प्रॉब्लम हो तो बताएं. थ्योरी में इसमें बस रटना ही है आपको, ये सब्जेक्टिव कभी नहीं आता. सेकेंड कनेक्शन इज वॉट, सीरीज कनेक्शन. तो सीरीज में क्या ना, दो साइड है आपके पास, इनपुट साइड आउटपुट साइड दोनों है. इनपुट साइड अलग सीरीज में रहेगा, आउटपुट साइड अलग सीरीज में रहेगा. तो सीरीज कनेक्शन कुछ ऐसा बनता है आपका. Say this is N1 and this is N2. This is A input side हो गया series में. ये A dash कहाँ मिल गया, C में, ये C dash. Output side भी series में. B, ये था B डैश और ये D और ये D डैश. प्राइमरी साइड सीरीज में, सेकेंडरी साइड सीरीज में, तो इसको सीरीज सीरीज कनेक्शन भी कहते हैं टू पोर्ट नेटवर्क का, या फिर केवल सीरीज भी बोल सकते हैं. केवल सीरीज बोलने का मतलब दोनों साइड सीरीज में है, ठीक. सीरीज कनेक्शन में क्या ऐड होता है, इम्पीडेंस. तो इसके कैलकुलेशन के लिए तो जेड मैट्रिक्स, इम्पीडेंस मैट्रिक्स विल बी इक्वल टू Z1 प्लस Z2. अगर सीरीज कनेक्शन है तो आप इम्पीडेंस पैरामीटर के थ्रू एनालाइज कर सकते. क्लियर, नोट करते जाइए, इसमें कुछ करने का है नहीं, बस याद करना है आपको ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए. योर थर्ड कनेक्शन is parallel connection or parallel connection. Input side is in parallel, output side dono parallel mein. This is N1 and say this is N2.
a a dash b b dash. प्राइमरी साइड पैरेलल में इसके टर्मिनल्स थे क्या सी सी डैश, आउटपुट साइड भी पैरेलल में इसके टर्मिनल्स थे डी डी डैश। अब ये दोनों नेटवर्क पैरेलल में है और मोर करेक्टली इट इज पैरेलल पैरेलल कनेक्शन, इनपुट साइड इन पैरेलल आउटपुट साइड इन पैरेलल। पैरेलल में क्या ऐड होता है सेम उसी कंसेप्ट से आप याद रखते थे। तो ओवरऑल वाई पैरामीटर विल बी इक्वल टू वाई वन प्लस वाई टू, दोनों सर्किट का वाई पैरामीटर निकालिए ओवरऑल वाई पैरामीटर विल बी एडेड। अगेन इसमें कुछ और समझाने का नहीं है तो मैं डायरेक्ट रिजल्ट्स पे ही आ रहा हूं। नेक्स्ट वन इज फोर्थ सीरीज पैरेलल कनेक्शन। सीरीज पैरेलल मतलब जैसे पहले इनपुट साइड के टर्मिनल्स को देखा जाता है फिर आउटपुट साइड, तो इनपुट साइड सीरीज में है आउटपुट साइड पैरेलल में है। कनेक्शन बना लीजिए दिस इज एन वन दिस इज एन टू, प्राइमरी साइड या इनपुट साइड सीरीज में आउटपुट साइड पैरेलल में, तो ये सीरीज पैरेलल कनेक्शन हुआ। आप इसको सीरीज इनपुट पैरेलल आउटपुट भी कह सकते हैं एस आई पी ओ। इन दिस केस कैलकुलेशन इज डन बाय एच पैरामीटर, इट विल बी इक्वल टू एच वन प्लस एच टू, आपको बस याद करते जाना है। द लास्ट कनेक्शन फाइव इज पैरेलल सीरीज कनेक्शन, इनपुट साइड किसमें पैरेलल में आउटपुट साइड सीरीज में। This is N1, say this is N2, input side आपका parallel में है, output side आपका series में है। And again, जैसे वहां पे H parameter था यहाँ पे G parameter से calculation होगा, overall G parameter will be equal to G1 matrix plus G2 matrix. कोई डाउट इसमें? तो इस तरह से टू पोर्ट नेटवर्क में जितने कॉन्सेप्ट हो सकते थे वो खत्म हो चुके हैं और कोई कॉन्सेप्ट इसमें नहीं है, बाकी सब कुछ आपके क्वेश्चंस और न्यूमेरिकल्स ही बस। जी बताइए। अच्छा सर इसमें आपका क्वेश्चंस आने से सर किस तरह से आएगा सर ना, ये अभी सब्जेक्टिव नहीं आता है, ऑब्जेक्टिव नहीं आता है। कैलकुलेशन फॉर पैरेलल सीरीज कनेक्शन या फॉर पैरेलल सीरीज कनेक्शन व्हिच कंडीशन विल बी फॉलोड, तो आप आएगा g इज इक्वल टू z, z इक्वल टू z1 प्लस z2 और y इक्वल टू y1 प्लस y2, h इक्वल टू दिस और g इक्वल टू दिस, तो आपको बस वही सर चेक करना रहेगा कि कौन सा कंडीशन फॉलो होगा। जी ये कॉम्बिनेशन वाला आता था सर सब्जेक्टिव में एक पेपर में, वो दो जेड पैरामीटर्स दिया रहता है सर, उसको सर डायरेक्ट वो एक जेड पैरामीटर निकल के वो सीरीज में कनेक्टेड रहता है ऐसे करके वो दोनों का। देखिए मैंने कहा बताना कि कॉन्सेप्चुअल एनालिसिस जो था जो कॉन्सेप्ट्स थे वो इतने ही हैं, अब इसके बाद न्यूमेरिकल तो बहुत सारे बन सकते हैं। आपको कोई एक सर्किट दू फिर दूसरा सर्किट दू मैं, आप दोनों का पैरामीटर आपने निकाला दोनों को कनेक्ट कर दिया मैंने, तो फिर ओवरऑल पैरामीटर क्या होगा, यही तो क्वेश्चन बनता है।
तो उससे कैलकुलेशन हम लोग कर चुके हैं सर. ये कंसेप्ट में ना सर, ये इम्पीडेंस निकलने का सर वो भी कंसेप्ट है सर. इससे भी क्वेश्चन आता है सर, वो इनपुट इम्पीडेंस निकलने आता है सर. ओपन सर्किट इनपुट इम्पीडेंस, शॉर्ट सर्किट इनपुट इम्पीडेंस, ये सब भी सर उसका कंसेप्ट है. वो टू पोर्ट नेटवर्क के एप्लीकेशंस हैं. तो आप क्वेश्चन पूछ रहे हैं ना, वो ट्रांजिस्टर वगैरह में आता है. नहीं नहीं सर, वो ये टू पोर्ट नेटवर्क में है सर. हम भी कंफ्यूज थे सर, अभी देख रहे थे टू पोर्ट में. आप मुझे एक क्वेश्चन भेजिए. हाँ सर, आप भेजेंगे. आप सेंड करिएगा उसको, मैं अगर होगा तो मैं करा दूंगा. ऐसा कुछ नहीं, इसके अलावा और कोई कॉन्सेप्ट्स नहीं है. बस ये मैं ये कहना चाह रहा हूँ, क्वेश्चंस बहुत सर बन सकते हैं. तो ऑफिशियली आपका टू पोर्ट नेटवर्क ओवर हो चुका है. नेक्स्ट चैप्टर क्या है? नेक्स्ट चैप्टर ग्राफ थ्योरी होगा या सिंथेसिस होगा. ग्राफ थ्योरी पहले कर लेते हैं, एक दिन का काम है, ग्राफ थ्योरी एक दिन में हो जाएगा. सिंथेसिस का मैं थोड़ा सा आपको आइडिया देना चाहता हूं. ऐसा एक क्वेश्चन है, फाइंड टोटल इंपेडेंस ऑफ सर्किट 1 ohm s 1/2s. सर आपको भेज दिया सर. जी क्वेश्चन भेज दिया सर. क्वेश्चन भेजा है, सोल्यूशन भेजा है आपने सर. वो क्वेश्चन इनपुट इनपुट है ना, इनपुट इंपेडेंस नथिंग बट Z11, आउटपुट इंपेडेंस Z22. इसको करना क्या है? नहीं सर, आप करके देखिए ना सर, उतना सिंपल नहीं है सर. वो उतना सिंपल वो क्वेश्चन आपने नहीं भेजा, मुझे क्वेश्चन चाहिए ना. आपने वो सर्किट भेजा है और उसके सोल्यूशन भेजा है मुझे. स्टेटमेंट क्या है सर? वो फर्स्ट वाला सेकंड वाला क्वेश्चन वो देखो ना सर. फाइन इक्विवेलेंट इंपेडेंस बिटवीन एक्स एंड वाई करके एक और एक तो भेजा था सर. वो नेक्स्ट वाला जो हाँ सर, उसको बताइए तो सर. देखिए आपने सोल्यूशन भेजा, मैं वही तो कह रहा हूँ कि आप क्वेश्चन कहाँ है. ये एकदम इस स्टेटमेंट ऐसे ही क्वेश्चन है क्या? हाँ ऐसे ही है सर. आप मुझे बुक का स्क्रीनशॉट भेजिए, ऐसा नहीं हो सकता है. वो हम बुक से नहीं पर है सर, उसका हम बुक है नहीं मेरे पास सर. वो बायजूस का देखा था सर. देखिए मुझे उसका स्क्रीनशॉट दीजिए. जैसे क्वेश्चन होता है ना कि आप जब पढ़ते हैं तो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ फाइंड द इंपेडेंस ऑफ सर्किट और ये सर्किट दिया हुआ है. ठीक, आपने मुझे ऐसा दिया कि एक सर्किट ये है, एक सर्किट ये है, कनेक्शन है और फाइंड बिटवीन एक्स एंड वाई. हाँ वो सर, ऐसा रैंडम क्वेश्चन जैसे क्लासरूम में कराया जाता है उसको मैं सॉल्व नहीं कर सकता. अगर मैं करूंगा और उसमें स्टेटमेंट में कोई डिफरेंस हुआ तो फिर चीजें अलग हो जाएंगी, फिर सब लोग परेशान होंगे उस चक्कर. मुझे उसका कुछ फॉर्मूला है सर. आप देख, मैं कुछ है, मुझे पता है क्या है वो. आप मुझे क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट दीजिए, आपने जहां से भी पढ़ाया उसको. रैंडम क्वेश्चंस क्लास में नहीं सॉल्व कर सकते हम लोग. अब मेरी प्रॉब्लम थोड़ा समझिए ना. ठीक है सर, हम आपको वो जब क्लास में से आपको हम थोड़ा दिखाएगा, आप उसमें देख लो. आप छोड़ दो. देखिए आप मुझे किसी और का क्लासरूम मत दिखाइए मुझे. आप जेन्युइन बुक से या कहीं से भी जाकर बायजूस वालों ने क्वेश्चन दिया है तो उन्होंने इस तरह से लिखा होगा क्वेश्चन और ऐसा, मुझे वो स्टेटमेंट पूरा चाहिए, तब मैं उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता हूँ.
सर्किट कंडीशंस कभी भी कहीं भी अलग अलग हो सकती हैं। मैं उसको देख करके ये समझ नहीं पा रहा हूँ कि एग्जैक्ट वो पूछना क्या चाह रहे हैं। आप इस फॉर्मेट, हाँ उनका क्वेश्चन मुझे इस फॉर्मेट में दे दो, मैं सॉल्व करूंगा क्लास में। ठीक है सर। ठीक है, अभी आप तो मेरा क्वेश्चन सॉल्व करिए पहले, अभी मेरा क्वेश्चन करिए। व्हाट इज दैट ऑफ एस? फोर एस क्यूब प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस एस प्लस वन डिवाइडेड बाय एस स्क्वायर प्लस वन। Z of S is 4S cube. Video ko bandh ja raha hai. 4S cube plus 6S square. Square. Plus S. Plus S. Plus 1. Plus 1. Divided by 6S square plus 1. Divided by? 6S square. 6S square. Plus 1. Plus 1. जी पॉसिबल ही नहीं, कुछ गलती हुआ आपसे सर। आप वो इक्विवेलेंट निकालो बोल रहा है क्या सर? हाँ, इंपेडेंस, टोटल इंपेडेंस हो जाएगा तो कौन सा ऐसा हो सकता है? हो सकता है, बस ऑल ऑड टर्म्स आर मिसिंग। बाकी लोग कैलकुलेट करिए, चेक करिए। किसी का आंसर आया? अलग अलग सर, सेम आ रहा है, अलग आ रहा है सर। वैल्यू बताइए। सेम आ रहा है सर। 2s क्यूब, 2s क्यूब, ठीक है मैं लिखता हूँ 2s क्यूब प्लस 4s स्क्वायर प्लस 4s स्क्वायर प्लस एस प्लस वन। सर सही है, बाय फोर स्क्वायर प्लस वन, फोर स्क्वायर प्लस वन जो ये सही, ये सही है मेरे ख्याल से, ऊपर का सही है। मैंने अभी एट रैंडम क्वेश्चन दिया था और उसको मन में ही सॉल्व किया है, तो कॉपी पे तो मैंने किया नहीं है, मेरे मेंटल कैलकुलेशन में तो यही आ रहा है। हो सकता है मुझसे गलत हुआ हो, लेकिन होना नहीं सही है क्या सर? मन में सर ऐसे सॉल्व कर देते हैं सर, राज क्या है सर? जी मन में ऐसे सॉल्व कर देते हैं, राज क्या है सर? राज क्या है? 12 साल पढ़ा लो, आप भी कर लोगे। पढ़ाते पढ़ाते हो जाता है, ऐसा कुछ स्पेशल कोई ट्रिक या कुछ नहीं।
एग्जाम निकालने, एग्जाम क्रॉस करने का, ए बनने का आपको शॉर्टकट फॉर्मूला बताऊं मैं? जी सर बताइए, सर बताइए सर, पूरा सिलेबस बताइए, पूरा, हाँ पूरा सिलेबस अच्छे से तैयार कर लीजिए, 3 से 4 बार रिवीजन कर लीजिए, और सारे टॉपिक के जो न्यूमेरिकल्स पहले आए हुए हैं जो आ सकते हैं उनको प्रैक्टिस कर लीजिए, आप सिलेक्ट हो जाएंगे। इसके अलावा और कोई तरीका ही नहीं है, शॉर्ट लॉन्ग जो समझे आप इसको। सर आप बहुत आसान से बोल दिए। चलिए ठीक, थोड़ा जोक रहना सीख क्लास। ये आंसर सही है, ठीक है। मैं जो प्रोसेस बताने चाह रहा हूँ कि आपके पास एक नेटवर्क है तो आपने उसका इम्पीडेंस निकाल लिया, ठीक। अगर आपको Z of S मैं दे दूं तो क्या आप नेटवर्क वापस बना देंगे? हाँ सर। जैसे भी आप बनाएंगे तो रिवर्स प्रोसेस इज कॉल्ड नेटवर्क सिंथेसिस। अब इस सब्जेक्ट में प्रॉब्लम क्या है नेटवर्क सिंथेसिस में, कि रैंडम एनालिसिस पॉसिबल नहीं है। जैसे आप सर्किट का इंपेडेंस निकाल लेते हैं, ठीक, लेकिन अगर आपको Z of S दिया है तो ये रिवर्स प्रोसेस आसान नहीं होता है, ठीक। दो तीन पॉइंट्स हैं, एक Z of S के लिए एक से अधिक सर्किट पॉसिबल है, एक से अधिक सर्किट पॉसिबल है जिसका इंपेडेंस ये आता हो, तो आप जब रिवर्स करेंगे तो इसका इंपेडेंस तो एक ही पॉसिबल है, लेकिन इस इंपेडेंस के लिए सर्किट एक से अधिक पॉसिबल है, ठीक। पहली प्रॉब्लम ये आती है। दूसरी प्रॉब्लम ये आती है कि आप यहाँ पे कुछ भी लिख दें और बोले कि इसके लिए सर्किट बनाओ, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। कुछ सर्टन रूल्स हैं Z of S के लिए, जैसे इधर और इधर जो S का जो मैक्सिमम पावर है उसमें डिफरेंस 1 होना चाहिए या 0 होना चाहिए, एक से अधिक का डिफरेंस नहीं होना चाहिए तो सर्किट पॉसिबल नहीं है। प्लस यहाँ पे कोई भी साइन चेंज नहीं होना चाहिए, सर्किट पॉसिबल नहीं होगा। प्लस अगर आपको कोई टर्म मिसिंग है तो सारे इवन पावर या सारे आउट पावर मिसिंग हो जाए तभी सर्किट पॉसिबल है, ठीक। ग्राफ थ्योरी 1 घंटे का टॉपिक है, उसको मैं करा दूंगा, लेकिन आप थोड़ा तैयार रहिएगा इसलिए, ठीक। अगर आप होमवर्क करना चाहते हैं तो इस नेटवर्क सिंथेसिस में 2 मेथड्स यूज होंगे, एक होगा पार्शियल फ्रैक्शनल एक्सपेंशन और एक होता है CFE, कंटिन्यूड फ्रैक्शनल एक्सपेंशन। ये दोनों मैथ्स का इंडिविजुअल टॉपिक है और ये थोड़ा आपको आना चाहिए, पार्शियल फ्रैक्शन और कंटिन्यूड फ्रैक्शनल एक्सपेंशन, तभी आप मेरा 7 सिंथेसिस पढ़ पाएंगे, और ये दोनों पढ़ाना एक्चुअल में बहुत बड़ा टॉपिक हो जाएगा। अगर मैं फिर से पढ़ा, जैसे लाप्लास ट्रांसफॉर्म पढ़ाया तो इसको अलग से मैं नहीं पढ़ा सकता, नहीं तो काफ़ी दिन इसमें ही चला जाएगा। ये दोनों चीज़ें आपको खुद से देखनी होंगी तब आप ये सिंथेसिस कर पाएंगे। मेरी बात समझ रहे हैं? इट इज कंटिन्यूड फ्रैक्शनल एक्सपेंशन, ठीक। तो होमवर्क में कभी आप मैथ्स की बुक या कैसे भी करके थोड़ा सा इसका इंट्रोडक्शन चाहे यूट्यूब पे चाहे जैसे भी आप देख लीजिए, क्योंकि ये टॉपिक मैं नहीं पढ़ा पाऊंगा और इसका यूज जरूर पड़ेगा आपको सिंथेसिस में। जस्ट इंट्रोडक्शन चाहिए, कैसे होता है, कैसे करते हैं। नीचे वाला क्या बोला सर? Continued fractional expansion and partial fractional expansion. Okay, ठीक है सर। ठीक है, तो आज का क्लास मेरे ख्याल से काफी हो गया, इतना बहुत है आपके लिए, और इसको मैं क्लोज कर रहा हूँ। कल हम लोग आपका जो ग्राफ थ्योरी है उसको खत्म करेंगे और कल ही इसको भी स्टार्ट करेंगे। ये आसान नहीं है इसलिए थोड़ा टाइम अधिक देना होता है, ये नेटवर्क एनालिसिस का पार्ट नहीं है, ये डिफरेंट सब्जेक्ट ही है पूरा अलग आपका। आपके सिलेबस में लिखा हुआ, लेकिन मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज से सिंथेसिस हटाया जा चुका है। नेटवर्क पहले हम लोग जब पढ़ते थे तो सब्जेक्ट का नाम था नेटवर्क एनालिसिस एंड सिंथेसिस, वो सिंथेसिस वाला पार्ट अब हटा दिया गया है, काफी सारी यूनिवर्सिटीज में नहीं है, केवल नेटवर्क एनालिसिस ही है। सर इसको पढ़ के आओ बोल के, पार्शियल फ्रैक्शन इसको नहीं पढ़ के आना है आपको, पार्शियल फ्रैक्शन और कंटिन्यूड फ्रैक्शन पढ़ के आना है, वो क्या होता है बस। सर
सर आप थोड़ा सा पढ़ा दें ठीक है, तो थोड़ा सा नहीं ना है वो ज्यादा है, जितना चाहिए अगर एक घंटे का क्लास होता तो मैं ले लेता। ठीक है मैं कोशिश करूंगा, लेकिन आप भी थोड़ा पर्सनल ट्राई करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है मैं क्लास को फाइनली क्लोज कर रहा हूँ, कल करेंगे इसके आगे। आपका कल ऑफिशियली नेटवर्क खत्म हो जाएगा और फिर कल ही आपका जो है सिंथेसिस भी स्टार्ट हो जाएगा। कल सर ऑफलाइन क्लास होगा? सर कल ऑफलाइन क्लास होगा, हम लोग को नहा लगन का बैच स्टार्ट करना था ना, कोई भी काम करने के लिए जाना पड़ता है, क्लास लेते वक्त कैसे जाएं? कल वो सब हो गया है। सेंटर का है सर जी, नाहरलगन सेंटर काम है सर ये आप, मैंने देखा तो है लेकिन मैं क्योंकि वहां जानता नहीं हूँ आसपास का कुछ, आप पंकज सर से पूछ लीजिए, वो लोकेशन ज्यादा अच्छा गाइड कर लेंगे आपको। सेंटर में ही है, मतलब मेन मार्केट में ही है, वहां पे अभी पढ़ाओगे क्या? हाँ मैं ही पढ़ाऊंगा, लेकिन ऑनलाइन में और टीचर्स भी आएंगे, ऑफलाइन में तो नहीं आएंगे वो। सर कम्युनिकेशन के लिए कोई आया है क्या, मिल रहा है? कम्युनिकेशन के लिए आ रहे हैं? नहीं कम्युनिकेशन मैं ही लूंगा, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए दूसरे आएंगे, एनालॉग या डिजिटल के लिए। सर कल ऑनलाइन का सर टाइमिंग 6 बजे सर ना शाम को? हाँ डेली 6 बजे से है, सैटरडे ऑफ है, संडे को क्लास होती है इसकी। संडे का टाइम वेरिएबल है, वो आपको अनाउंसमेंट में जैसे आज मिला है वैसे मिलेगा। ठीक सर, ठीक ठीक है, ओके, थैंक यू, थैंक यू सर।